कबड्डी की रेसल करते हुए बच्चे खेल के ग्राउंड में रात का समय इस समय अभ्यास कर रहे हैं बच्चे। बहुत बढ़िया दृश्य, आराम से। यार भक्ति भावना न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। ये चैनल आप सभी के लिए है, ये फ़ायदेमंद चैनल है, सभी के लाभदायक है, सिद्ध है, लाभ सिद्ध होगा। आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें जी। अभी दूसरा बच्चा रेडी करता हुआ वो केस के लिए उसकी टांगों की ओर ध्यान देता हुआ। देखिए ये मुन्नू राजा, ये भाविक, शाबाश, इसका नंबर हो गया, इसका नंबर हो गया। अभी मेरे साथ कैमरामैन है, कैमरामैन है मेरे साथ में भाविक गुज्जर। अब भाविक गुज्जर जी कैमरामैन करेंगे कबड्डी खेलने करते हुए। ये